दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर एक ट्रिक बताने वाला हूं। ये जो आप स्क्रीन पर इंजन देख रहे हैं ये BS4 CNG कॉम्पैक्ट गाड़ी का इंजन है। दोस्तों कोई भी गाड़ी हो, BS6 हो, BS3 हो, BS4 हो, ये सभी के लिए एप्लीकेबल है। अक्सर फ्रेंड्स मेरे पास मैकेनिक भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि सर हम गाड़ी में इंजन का वर्क करते हैं बट गाड़ी के अंदर से ऐसा लगता है पिस्टन नॉइज़ कर रहा है, कट कट का साउंड आता है, जैसा इंजन का साउंड आना चाहिए स्मूथ वो नहीं आता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको वही ट्रिक इसमें बताने वाला हूँ कि वो क्या गलती कर रहे थे। तो फ्रेंड्स जो भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो भी वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो देखिए दोस्तों ये इस गाड़ी का इंजन किसी मैकेनिक भाई ने किया है। ये मेरे पास गाड़ी आई है, इसका हमने टैपेट कवर ओपन किया तो ये देख पा रहे हैं आप जो टैपेट कवर पे स्प्रिंग होता है हमारा रिटेनर स्प्रिंग, ये मैकेनिक भाई ने उल्टा लगा दिया है जिसकी वजह से ये साउंड कर रही थी। ये दबा वाला हिस्सा नीचे जाना चाहिए।